दोस्तों इसमें खड़खड़ की आवाज़ आ रही है, तो चलिए अभी ये स्टार्ट करते हैं। सॉल्व कर दिए, मैंने इसका प्रॉब्लम सॉल्व किया है। ये इधर आसपास से साउंड आ रही है। अब मैं डायग्नोस करके मैं देखता हूँ ये साउंड कहाँ से आ रही है और इसको सॉल्व करके बताऊँगा। तो अब मैं इसको स्पिन करके देखता हूँ स्पिन में भी कर रही है कि नहीं। चलिए स्पिन मोड मैंने लगा दिया, अब देखते हैं। पानी ड्रेन हो रहा है। ड्रेन होने की थोड़ी देर बाद ये देखिए स्पिन में तो परफेक्ट ये चल रही है, कोई साउंड नहीं है। बट रिवर्स फॉरवर्ड जब मोटर चल रही है तो ये देख रहे हैं ना, ये इसको बोलते हैं रैट मैट। ये रैट मैट मोटर में टच हो रहा है, किसी ने ठीक से लगाया नहीं या जैसे भी ये गड़बड़ हुआ है, तो ये फॉल्ट फाइंड कर लिया। अब मशीन को पानी ले लिया, आप देखिए एकदम प्रॉपर कर रही है। ठीक है, थैंक्स।